Hello, good morning, students. I think you must have spent a very good life, very peaceful life at your home. In the meantime, after a long time, we are meeting in a class. Now, we are going to discuss about a poem, the first poem of your book in your second year course, Daffodils. It is a poem written by William Wordsworth, the nature poet of English literature. You must have known that William Wordsworth is regarded as the best known nature poet in English literature, who is the father of romantic revival. So, we are going to read a poem about him. I have written the introduction on the board, and I am going to describe it slowly one after one. So, students, do you know what is a daffodil? A daffodil is a kind of flower, right? The daffodil, I have written daffodils, the plural form. So, the daffodil is a kind of flower. But if I say, have you ever seen a daffodil? Then you will say, no sir, I have not seen a daffodil practically. You must not have seen, I know also. Because the daffodil is a flower which is bloomed only in western countries. It is not bloomed here or in India. It is bloomed only in the western countries, only in the cold countries. And there are some special features associated with that flower. So, we will know it one after one. Before knowing about the daffodils, let us know about our poet. Here is the introduction about the poet William Wordsworth, who has written this poem. He took birth in 1770 and he died in 1850. William Wordsworth took birth in 1770 and died in 1850. Is one of the major poets of his time. He is one of the major poets of his time. He is not a minor poet. He is regarded as the father of all the romantic poets. So, he was honored as England's poet laureate. He was honored as the poet laureate of England. He was one of the best poets of England, and so the King of England declared him as the poet laureate. He defined poetry as spontaneous overflow of powerful feelings. According to Wordsworth, Wordsworth is a critic also in literature, so he defined poetry as the spontaneous overflow of powerful feelings. That means when we feel a powerful feeling in us, poetry is spontaneously overflowed. It is automatically overflowed. We cannot write poetry such as prose, right? We can write an essay, we can write a short story, we can write a novel without any emotion, but we cannot write any poetry or poem without any powerful feeling or emotion. So, he has given the example of poetry, the definition of poetry is the spontaneous overflow. Spontaneous means automatic, overflow means flowing of powerful feelings. So, we must have some powerful feeling in order to write poetry, arising from emotions recollected in tranquility. It must be recollected from the emotions that we have, a great feeling or emotion that we have. So, he is a poet of nature. William Wordsworth is regarded as the poet of nature. As in Odia, we consider गंगाधर मेहर एज द पोएट ऑफ नेचर. ओडिया रे जेमिति आमे गंगाधर मेहर को प्रकृति कवि बोली वर्णना करिथाउ, ठीक सेमिति इंग्लिश रे
पोएट ऑफ नेचर और नेचर पोएट बोली कहा को वर्णना करा जाए विलियम वर्ड्सवर्थ को प्रकृति कवि बोली वर्णना करा जाए एंड यूज्ड कॉमन वर्ड्स टू एक्सप्रेस हिज फीलिंग्स ही ऑलवेज यूजेस कॉमन वर्ड्स वेरी सिंपल वर्ड्स टू एक्सप्रेस हिज फीलिंग्स निजर भावधारा को प्रकाश करबा पाई से सदा सर्वदा अति सरल भाषार प्रयोग करिथांती अति कठिन बा जटिल भाषार व्यवहार से करंती नाही. Let us come to know something about the poetry. We have already finished the introduction about the poet. कवि बाबद जी जानवर थिला आमे जानीगले से रोमांटिक जुगर जड़े कवि जड़े प्रसिद्ध कवि से पोएट लॉरेट भावरे बा राज कवि भावरे इंग्लैंड राज कवि भावरे से नियोजित होइथिले एवं से प्रकृति कवि भावरे जड़े रोमांटिक कवि भावरे बा प्रकृति कवि भावरे जो कविता रचना कर जाइछन्ति अति सरल बोधगम्य भाषा वर्णना कर जाइछन्ति तांकर कविता गुडी को तांको पढ़िले से कविता गुडी को पढ़िले आमको कोनोसी विशेष कष्ट शब्दर सामना करबा को पड़ी न थाए अति सरल साबलील भावरे से निजर कविता गुडी को रचना करिथांती. वर्तमान आमे कविता बाबदरे किछि जानिबा. We are going to know something about the poetry or the poem. Here is the introduction about the poem. This poem incorporates the ideas and aspects essential to romantic poetry. That means the features, the essential qualities of romantic poetry is filled in this poem. এই কবিতা মাধ্যমে रोमांटिक कवि बा गोटे रोमांटिक कविता मध्यरे जो प्रकारर लक्षण सब परिलक्षित हुए सबु किछि लक्षण एई कविता माध्यम रे आमे देखिबा को पाउछु. रोमांटिक कवितार प्रथम लक्षण हला लव ऑफ नेचर प्रकृति प्रेम बा प्रकृति को भल पाइबा. सेठी नारी प्रेम विशेष भाव में न थाए सेठी थाए प्रकृति प्रेम. प्रकृति को सब कवि माने बहुत भल पाती एवं प्रकृति प्रेम सेठी सदा सर्वदा जाग्रत होक रही थाए. एठी मध्ये एई कविता भितरे आमे प्रकृति प्रेम देखुछु और अन्य फीचर मध्ये आमे वर्णना करिबा परवर्ती मुहूर्तर कविता पढ़िला बेले आमे वर्णना करिबा. प्रकृति प्रेम अछि एंड all the essential qualities of romantic poetry is filled in this poem. ए कविता माध्यम रे परिपूर्ण होई के हमर रहिछि आमे देखिबा को पाउछ. The field of daffodils is evidently the subject of this poem. ए कविता रे सब्जेक्ट के एठी कोनोसी पुरुष बा कोनोसी महिला सब्जेक्ट हे कि नाहंती. साधारणतः आमे कविता भितर देखा पाऊ जड़े पुरुष थी कि जड़े महिला थी मेन क्यारेक्टर भाव में चरित्र भाव में वर्णना करा जाइथिबे किंतु यही कविता माध्यम कविता मध्य कौनसी पुरुष बा नारी चरित्र होइके रही नाहंती. एठी चरित्र किए ए फील्ड ऑफ डैफोडिल गोटे डैफोडिल रो खेत गोटे सुंदर फूलर खेत एई कवितार विषय वस्तु बा मुख्य चरित्र से फूल मानक बाबद में वर्तमान आम जाना पाउछु. मेकिंग नेचर द मोस्ट अपरेंट फीचर थ्रू आउट द पोएम. समग्र कविता सारा आम देखुछु कौन केवल डैफोडिल एवं डैफोडिल. गोटे डैफोडिल खेत किभली भाव में कवि मन भितर प्रबल भावावेग सृष्टि कर पारिछि संपूर्ण भाव में कवि को भावप्रवण कर पारिछि एवं जो कवि निजको आत्मविभोर हो जाइछन्ति निजको भूली जाइछन्ति सेई विषय वस्तु को आमे एठारे पढ़िबा को जाउछु. Wordsworth adds a range of natural images such as lakes, trees, stars and even clouds in this poem. এই कविता मध्य आम देखा पाउछु अनेक सारा बहुत सारा नेचुरल ऑब्जेक्ट सब आम देखा पाउछु बा प्राकृतिक ऑब्जेक्ट सब आम देखा पाउछु. एठी कौन रही लेक्स रही ह्रद माने रही ट्रीज रही गछ माने रही स्टार्स आकाश रे तारा माने रही एंड इवन क्लाउड्स मेघखंड मध्य रही गुड़िक सब कौन प्रकृतिर गोटे गोटे ऑब्जेक्ट बा अंश विशेष. तेणु यही कविता माध्यम प्रकृतिर अनेक अंश विशेष को आम देखा पाई था. मु तो प्रथम कही जे यह एक नेचर पोएट. दिस इज ए नेचर पोएम.
एटा मध्य एक प्रकृति कविता ये कविता मध्यम कौन नारी प्रेम बा अन्य कौन मानव प्रेम नहीं ये केवल प्रकृति ही प्रकृति विराजमान करिछि तेणु ये जहाँ कि आम देखा पाऊँ एवरीथिंग इज अबाउट नेचर तुम्हें लेक्स को ट्रीज को स्टार्स को किंबा क्लाउड्स को एवरीथिंग इज एन ऑब्जेक्ट ऑफ नेचर थ्रू नेचर ए ट्रैंक्विल मूड इज इंस्टेंटली क्रिएटेड फ्रॉम द वेरी फास्ट लाइन कवितार प्रथम लाइन रू फास्ट लाइन रू आम देखा पाऊँ गोटे ट्रैंक्विल मूड ट्रैंक्विल मीन्स काम एंड क्वाइट पूरा नीरव निस्तब्ध मूड गोटे देखा पाऊँ कवितार प्रथम लाइन रू फास्ट लाइन रू शेष पर्यंत मध्य ट्रैंक्विल मूड बजाय हो रही भीतर कौन परिवर्तन आसू नाही तेणु से जो ट्रैंक्विल मूड कविंकर सृष्टि होती जो नीरव निश्चल मूड गोटे कविंकर सृष्टि होती प्रकृति को लेकिन प्रथम धाड़ी केमती आरंभ होती आई वंडर्ड लोनली एज ए क्लाउड मु एका एका एक मुक्त मेघखंड भली उड़ी बुलुथुली बा घूरी बुलुथुली एइथुरु कविताटीर आरंभ होती आम पढ़िले जानीपर टेक्स्ट भीतर को गले जानीपर तुम्हें टेक्स्ट भीतर को जीव मु तुमको कहबी बुक नंबर 1 रो पेज नंबर 119 बुक नंबर 1 एवं पेज नंबर 119 खोलिले 119 पेज खोलिले तुम्हें देखा पाइब ए कविताटी एवं तार प्रथम धाड़ी अच्छी आई वंडर्ड लोनली एज ए क्लाउड मु एक मुक्त मेघखंड भली उड़ी बुलुथुली द atmosphere of the poem is very peaceful and the use of nature creates a joyful setting ए कविताटीर atmosphere समग्र परिवेश the atmosphere of the poem is very calm and quiet very tranquil ए कविताटीर जो परिवेश आम देखा पाऊँ ये कौन सी धूमधड़ाका परिवेश नहीं कौन सी हट्टगोल परिवेश नहीं देयर इज नो डिस्टर्बेंस एट ऑल इन दिस पोएम ए कविता भितर कौन सी डिस्टर्बेंस नहीं गोटे ट्रैंक्विल एंड काम मूड रे ए कविताटी लिखा जाइछि गोटे अति नीरव निश्चल मुहूर्त कविताटी रचना करा जाइछि एवं एटा कौन करुछि द एटमॉस्फियर ऑफ द पोएम इज वेरी पीसफुल मीन्स शांतिप्रद very सुखप्रद and the use of nature creates a joyful setting गोटे joyful गोटे आत्मविभोर setting गोटे आनंददायक setting तैयारी करूछि not until the poet later muses about what he saw does he fully appreciate the cheerful sight of the dancing daffodils मानकर नृत्यरत डाफोडिल फूल मानकर चियरफुल साइट आनंददायक दृश्य को देखिकी कवि विमुग्ध हो जाइछंती सेते समय पर्यंत विमुग्ध होइकी रहिछंती जे पर्यंत से संपूर्ण भाव में आत्महरा न जाइछंती निजको भूली न जाइछंती निजर समग्र जीवन को समर्पण करि न दैछंती से प्रकृति निकट रे स्टडी द पोएम एंड नोट how Wordsworth glorifies the beauty of nature and the bliss of solitude बर्तमान ये कविता को आम पढ़ा स्टडी करवा भल भाव से टेक्स्ट भीतर को जीवा एवं आम जानिबा वर्ड्सवर्थ किभली भाव में नेचर को ग्लोरीफाई करिसंती बहुत सुंदर भाव में वर्णना करिसंती अति एक आनंददायक परिवेश मध्य वर्ड्सवर्थ नेचर को ग्लोरीफाई करचंती बहुत सुंदर भाव में वर्णना करचंती कवि हम वर्तमान टेक्स्ट भीतर को जीवा एवं पढ़ा सो now we will come to the text directly आमे कविंकर इंट्रोडक्शन जानिले कवितार इंट्रोडक्शन मध्य जानिले now we will come to the text the first stanza of the poem so if you have book number 1 open your book number 1 and page number 119 119 नंबर पेज खोलो the text को देखो है I wandered lonely as a cloud. I means the poet here. I is the poet here. I wandered. Wander शब्दर अर्थ होला बुलचाल करिबा चला बुला करिबा मुक्त भावरे विचरण करिबा तार पास्ट टेंस हेछि wandered मु बुलुथिली I wandered बा मु बुलिली बुलुथुली किमतु बुलुथुली lonely एकला एका एका बोलुथुली आई वाज एलोन एट दैट टाइम
किभली भाବରେ ବୁଲୁଥିଲି एज ए क्लाउड एक मुक्त मेघखंड भली मु एक मुक्त मेघखंड भली विचरण करुथुली बा बुलाबुली करुथुली। सो देखो साहित्य रे एटा गोटे अलंकार तुम विभिन्न प्रकार अलंकार सब दशम श्रेणी रे पढ़ी के आसो साहित्य रे रूपक अलंकार जमक अलंकार प्रास अनुप्रास एमिति विभिन्न प्रकार अलंकार सब तुम पढ़ी के आसीचो सेतिरे उपमा अलंकार बोली गोटे अलंकार तुम पढ़ीथिबो निश्चय तुम पढ़ीथिबो माने पकेइले जणा पड़े हला उपमान एवं उपमेय मध्य अभेद्य कथित हेले उपमा अलंकार हुए बा एठी इंग्लिश रो मध्य सेमिति एक उपमा अलंकार बा जहा को हमें सिमिली बोली कहिथौ SIMILE सिमिली याको उपमा अलंकार को इंग्रजी रे सिमिली बोली कहा जाय। एठी दुईटी वस्तु को भितर तुलना करा जाए। एठी कहा को कहा सहित तुलना करा जाय छै कविता रो प्रथम धाड़ी रे द पोएट हैज कंपेयर्ड हिमसेल्फ विथ ए पेज ऑफ क्लाउड कवि निजको एक मुक्त मेघखंड सहित तुलना करिसंती। तेणु दुईटी जिनिस एठी अछि उपमान एवं उपमेय दुईटी जिनिस एठी प्रेजेंट रहिछि। उपमान हला मेघखंड कवि निजको तुलना करिसंती कवि हेले उपमेय तेणु एठी उपमा अलंकार सृष्टि होछि जहा को इंग्रजी रे आमे सिमिली बोली कहिथौ SIMILE बुझेला सिमिली बोली कहिथौ। आई वंडर लोनली एज ए क्लाउड मु एक मुक्त मेघखंड भली घुरी बुलुथुली बा चला बुला करुथुली विचरण करुथुली दैट फ्लोट्स जहा भासे दैट हला थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर तेनु एठी फ्लोट न है कि फ्लोट्स हला फ्लोट शब्द रो अर्थ हला भासीबा भासमान हेबा जहा भासी बुले बा जहा उड़ी बुले दैट फ्लोट्स ऑन हाई ओवर वेल्स एंड हिल्स केते बेले वेल्स तो केते बेले हिल्स ऊपरे उड़ी बुलुथुबा मुक्त मेघखंड भली वेल शब्द रो अर्थ हला समतल अंचल बा उपत्यका अंचल वैली तार प्रकृत वर्ड हला वैली VALLEY वैली वैली शब्द रो अर्थ हला उपत्यका जो मुक्त मेघखंड एक उपत्यका भली सॉरी एक उपत्यका उपरे तो केतेबेले एक पार्वत्य अंचल उपरे मुक्त भावरे घुरी बुलु थाए मुक्त भावरे उड़ी बुलु थाए मु सेई मुक्त मेघखंड भली मुक्त भावरे घुरी बुलुथुली मो मन भितर सेतेबेले कोनोसी आशा आकांक्षा नथिला कोनोसी जागा को जिबार लक्ष्य नथिला लक्ष्यहीन भावरे मु घुरी बुलुथुली एक इंग्लिश कंट्री साइड रे एक ग्रामांचल रे मु घुरी बुलुथुली इंग्लैंड रो एक ग्रामांचल रे मु एई भली भाबरे मुक्त भाबरे घुरी बुलुथुली मो मन भितर कोनोसी लक्ष्य बा लक्ष्य स्थल सेतबेले सीमित होई रही नथिला। ठीक सेतिक बेले कोन हैला व्हेन जेतबेले ऑल एट वंस शब्द रो अर्थ होला सडनली हठात तुमे देखिबो एट वंस हला सडनली रो फ्रेजल वर्ब एट वंस व्हेन ऑल एट वंस जेतबेले हठात की आई सॉ ए क्राउड मु गोटे दल देखिली गोटे गोठ देखिली गोटे जगह गोटे भीड़ जमी थिबार देखिली क्राउड शब्द रो अर्थ हला भीड़ तुम माने भलो भाव जानिथिबो क्राउड क्राउड रो अर्थ भीड़ शहर बाजार सब क्राउडी किंतु ग्रामांचल उड़क एते क्राउडी नुए काम एंड क्वाइट तेणु कवि कौन देखिले कवि जेतबेले निजे एक मुक्त मेघखंड भली घुरी बुलुथिले लक्ष्यहीन भाव एक इंग्राजी कंट्री साइड रे बा ग्रामांचल रे घुरी बुलुथिले सेतबेले कवि देखिले एक क्राउड गोटे जगह रे गोटे गहली लागिथिबार देखिले भीड़ जमिथिबार देखिले कहार भीड़ सिए ए होस्ट ऑफ दले बा गोठे जिमिति ए हार्ड ऑफ काउच ए कॉन्स्टिलेशन ऑफ स्टार्स ए बंच ऑफ फ्लावर्स सबुर अर्थ गोटे मेंचे पले गोठे जिमती आमे कहि थाउ सेमती होस्ट ऑफ शब्द अर्थ होला मेंचाए दले बा गोठे साधारणतः ए होस्ट ऑफ शब्द कहा पाखरे बसिताए फेरीज को पाखरे बसिताए परी मान को पाखरे बसिताए ए होस्ट ऑफ फेरीज आमे कहि थाउ दले परी हैला ए होस्ट ऑफ गोल्डन डैफोडिल्स कौन देखिले गोल्डन कलर रा डैफोडिल हलदी रंगर डैफोडिल फूल फुटी थिबार देखिले से गहली कोनोसी व्यक्ति मानकर गहली नुए
कौन सी मनीष बा गाई गोरु मानकर गहली नुहे से गहली कार थिला किछि डाफोडिल फूल मानकर गहली कवि परिलक्षित कले देखिले बुझेला तेणु से लक्ष्यहीन भाव में घूरी बुलुवा समय रे कवि गोटे दल डाफोडिल को भिड़ जमई देखिले गोटे जगार कौ जगार से देखिले से डाफोडिल मान को भिड़ जमई कौ जगार कवि परिलक्षित कले बिसाइड द लेक एंड बेनीथ द ट्रीज से जगह को स्पेसिफाई करा जायछि केमती स्पेसिफाई करा जायछि बिसाइड द लेक that means by the side of the lake beside means by the side निकटरे धारे कोडरे कहा कोडरे देखिले लेक रो साइड रे देखिले लेक रो साइड रे भिड़ जमई थिबार देखिले पूरा लेक भितरे नुहे किंबा लेक रो एकदम बाहर नुहे लेक रो साइड रे एकदम धारे धारे मु कही रखे डाफोडिल फूल माने केवल सन्तोषंतिया भूई रे फुटंती कौनसी वाटर बॉडी बा जलाशयर निकटवर्ती स्थान रे जो सन्तोषंतिया बा जो सगी आर्थ थाए जो मार्स लैंड थाए सही मार्स लैंड रे डाफोडिल फूल गुड़िक एक गुल्म जातीय गछरे फुटी थांती गोटे घास जातीय गछरे फुटी थांती ये बड़ बड़ गछरे मंदार टगर भली बड़ बड़ गछरे फुटी न थांती तेणु कवि से डाफोडिल मान को कोठी देखिले बिसाइड द लेक एंड बेनीथ द ट्रीज गछ मानकर नीचरे बा तळे बेनीथ मीन्स अंडर हियर बेनीथ रो अर्थ एठी हला अंडर बा तळे गछ मानकर तळे बड़ बड़ गछ माने सब अछंती से लेक रो साइड रे तेणु से लेक रो साइड रे थिबा बड़ बड़ गछ मानकर तळे छोट छोट गुड़मरे से डाफोडिल फूल माने फुटी भिड़ जमई थिबार दृश्य अपूर्व सौंदर्य कवि परिलक्षित कले समाने कौन करथिले व्हाट वेयर द डाफोडिल्स डूइंग एट दैट टाइम से समय डाफोडिल माने कौन करथिले दे वर फ्लटरिंग एंड डांसिंग इन द ब्रीज मंद समीरण रे ब्रीज शब्द अर्थ होला धीर पवन मंद समीरण धीरे धीरे बहुत बा सुलुसुलिया पवन रे सेतबेले फूल माने कोन करूथुले फ्लटरिंग करूथुले फड़फड़े जाउथुले हल हल हे जाउथुले एंड डांसिंग तांकर सही हलुथुबा दृश्य को कवि कहा सहित तुलना करूछंती डांसिंग सहित तुलना करछंती फूल मानकर नृत्य बा नाच सहित तुलना करूछंती बट कैन द फ्लावर्स डांस आमे जदि सतरे चिंता करिबा फूल माने कोन सतरे नाची परिबे तांकर कोन कमर अछि अंटा अछि जा को हले कि से माने नाची परिबे प्रैक्टिकली इट इज नॉट पॉसिबल इट मे नॉट बी पॉसिबल सतरे हो तो एटा संभव हेई न पारे किंतु गोटे कविर चक्षुरे गोटे कविर कल्पना रे सेही हलुथुबा दृश्य नाचुथुबा दृश्य सहित समान हेई जाईछि तेणु कविंक चक्षुरे फूल माने हलु नाहंती धीर पवन रे फूल माने हलु नाहंती बरं से माने नृत्य करूचंती मंद समीरण रो ताळे ताळे धीर पवन रो ताळे ताळे सुलुसुलिया पवन रो ताळे ताळे से माने नाचुचंती से माने कमर हले नाचुचंती बोली कवि वर्णना करिसंती बा कविंक कल्पना रे हा स्थान पाइछ तेणु they were fluttering the daffodils were fluttering and dancing in the breeze धीर पवन रे बा मंद समीरण रे डाफोडिल गुड़िक कौन करुले धीरे धीरे नाचुले एटी मध्य आउ गोटे प्रकार अलंकार सृष्टि होची जहाँ को आमे इंग्राजी रे पर्सोनिफिकेशन बोली कही थाउ पर्सोनिफिकेशन बनान लेखिन या PERSONIFICATION पर्सोनिफिकेशन ए पर्सोनिफिकेशन कौन ना जेतेबेले कौनसी एक प्राकृतिक ऑब्जेक्ट जे कि चल प्रचल हो पार नहीं जड़े गोटे निर्जीव पदार्थ से निर्जीव पदार्थ देहरे जेतेबेले मानवीय गुण बा मनुष्यर गुण को पर्सन रो गुण को जेतेबेले प्रकट करा जाए दे दिया जाए सेतेबेले आमे ताको कौन कहू पर्सोनिफिकेशन बोली कहि थाउ जेमिति कि ओडिया रे तुमर गोटे गीत अछि नेई जारे मेघ मते दे छाड़ी सेई देशे मो प्रिय पासे
नहीं जारे मेघ मत मारे कौन मेघ कौन सतर नहीं जीव मेघ पाखे कौन से शक्ति अच्छी मेघ तो गोटे इनानिमेट ऑब्जेक्ट मेघ तो गोटे ऑब्जेक्ट से तो प्रकृतिर गोटे वस्तु बा पदार्थ बा से वस्तुटा केमिति हमर मनुष्यर कथा से बा मनुष्यर फीलिंग को बुझी परिबो सेठी मनुष्यर फीलिंग को भरी दिया जाइछि का भितरे गोटे ऑब्जेक्ट भितरे जेतबेले कवि जणे बा लेखक जणे एई भली भाबरे मनुष्यर फीलिंग को खाइबा पीबा बसिबा उठिबा चालिबा नाचिबा भली काम को प्राकृतिक वस्तु मानक मध्य भरी दिए दिए जड़े कवि से आम ताकू पर्सोनिफिकेशन बोली कही थाउ। एठी देखो फूल माने नाचिबाटा हैला पर्सोनिफिकेशन फूल माने जदि एठी हलिबा लेखा जाई थांता ताले पर्सोनिफिकेशन हेई पारि न थांता फूल तो हलिबो पवन रे फूल हलिबो किंतु से हलिबाटा को एठी कोन बोली वर्णना करा जायछि नाचिबा बोली वर्णना करा जायछि तेणु फूल मानकर नृत्य पर्सोनिफिकेशन अटे। फर्स्ट स्टांजा तुमरो सरिला वर्तमान आमे सेकंड स्टांजा को जिबा सेकंड स्टांजार विषय वस्तु कोन जानिबा कंटिन्यूअस एज द स्टार्स दैट शाइन देखो ए लाइन सहित ए लाइन रो संपर्क अछि फ्लटरिंग एंड डांसिंग इन द ब्रीज समाने हल दोहरुथुले एवं नाचुथुले पवन रे को भले नाचुथुले ना कंटिन्यूअसली समाने नाचुथुले रही रही नाचु नथिले समानकर नाचरे पज बा स्थिरता देखिबा को मिलु नथिला दे वर डांसिंग कंटिन्यूअसली से माने अविश्रांत भाबरे विश्राम ननै सेमिति भाबरे नाचुतले एज द स्टार्स दैट शाइन एंड ट्विंकल ऑन द मिल्की वे समानकर नाच को पुणी थरे एठी आ गोटे उपमा अलंकार आमे देखिबा को पाऊ देखो एठी मध्य एज अछि एठी मध्य एज शब्द व्यवहार करा जायछि एठी एज शब्द व्यवहार करा जाय के एक उपमा अलंकार सृष्टि हेतिला बा सिमिली सृष्टि हेतिला मु तुमको कहितली एठी मध्य आउ गोटे सिमिली सृष्टि होउची बा उपमा अलंकार सृष्टि होउची एठी मध्य उपमान एवं उपमेय दुईटी वस्तु प्रेजेंट अछंती उपमान एठी किए ना स्टार्स स्टार्स माने हेले एठी उपमान उपमेय किए फ्लावर्स एठी कवि फूल मानंकु तारा मानंक सहित तुलना करिसंती एठी फूल माने फूल नुए बरं तारा माने कवि को मतरे एठी तारा फूल बा तारा माने कंटिन्यूअस एज द स्टार्स दैट शाइन एंड ट्विंकल ऑन द मिल्की वे गैलेक्सी रे मिल्की वे हला गोटे गैलेक्सी आकाश रे हमें देखिबा को पाउ छाया पथ गोटे गैलेक्सी बा इट इज ए कॉन्स्टेलेशन ऑफ स्टार्स तारका मानकर गोटे मंडल तारका मंडल तो मिल्की वे गैलेक्सी रे जे भली स्टार माने जे भली तारका माने शाइनिंग एंड ट्विंकलिंग करंती शाइनिंग शब्द रो अर्थ कोन चक चक देखा जिबा जक जक करिबा बा अति उज्जवल देखा जिबा शाइनिंग करिबा एंड ट्विंकलिंग शब्द रो अर्थ होला दिक दिक करिबा तारा माने साधारणतः दिक दिक करितांती हला तेणु continuous is the stars that shine and twinkle on the Milky Way galaxy रे थिबा तारा माने जे भली राति सारा कंटिन्यूअसली विश्राम ननै राति सारा समाने ट्विंकलिंग एंड शाइनिंग करि थांती सेही भली भाबरे फूल माने बिना विश्राम रे विश्राम ननै समाने कोन करंती शाइनिंग सेही ह्रद निकट रे फ्लटरिंग एंड डांसिंग करंती से माने मध्य दोहलंती एवं नाचंती फूल मानकर दोहलिबा एवं नाचिबा को एठी कहा सहित तुलना करा जायछि तारा मानकर शाइनिंग एंड ट्विंकलिंग सहित तुलना करा जायछि तेणु ए तुलना को हमें कोन कहबा गोटे सिमिली कहबा बा गोटे उपमा अलंकार बोली कहबा एठी कवि फूल मानकु तारा मानक सहित तुलना करिसंती बा तारा मानकु फूल मानक सहित तुलना करिसंती समाने केमती नाचुथुले फूल माने केमती नाचुथुले विश्राम ननै अविश्रांत भाबरे कोनोसी प्रकार विश्राम ननै समाने कंटिन्यूअसली नाचुथुले तारा माने जेमिति आकाश रे दिक दिक करंती दे स्ट्रेच इन नेवर एंडिंग लाइन स्ट्रेच हबार अर्थ व्याप्त हेइ जिबा चारियाडे खेलेई हेइ जिबा बा चारियाडे खेली की रहिबा दे स्ट्रेच्ड सबुडी को पास्ट टेंस रे लिखा आइछि एठी मध्ये स्ट्रेच रो पास्ट टेंस हेछि स्ट्रेच शब्द रो अर्थ होला तमे सब वर्तमान दुकान को जाउछो कहउछो मते गोटे स्ट्रेचेबल जींस दियो हां स्ट्रेचेबल शब्द रो अर्थ होला जोटा को टाणी देले सरी जाउथबो हैला जोटा सर नथो सेटा स्ट्रेचेबल नोए स्ट्रेच शब्द रो अर्थ होला टाणी हेइ जिबा ओहरी जिबा लंबा हेइ जिबा व्याप्त होबा
चारिआडे खेले जीवा बुझिपारुछ तेणु एठी स्ट्रेच दे स्ट्रेच समाने लंबी जाइथिले बा समानकर लाइन लंबी जाइथिला इन नेवर एंडिंग मीन्स ऑन एंडिंग जार शेष नाई ईएनडी एंड एंड शब्द अर्थ कौन शेष बा परिसमाप्ति शेष तेणु नेवर एंडिंग रो अर्थ कौन जहाँ केबे सरे ना जार केबे शेष नाई अशेष अनंत असीम एक असीम धाड़ी रे लाइन है धाड़ी एक असीम धाड़ी रे लंबी जाइथिले प्रकृत रे कवि जो ठिया होइथिले सेई जगारू डैफोडिल मानकर जो लंबा लाइन लागिथिला तांकर आखि पाउ नथिला बहुत दूर पर्यंत कारण गोटे लेक साइड रे फुटी फुटी जाइछि फूल गुड़िक गोटे लेक साइड रे सेमती फुटी फुटी जाइछन्ति लंबा लाइन रे फुटी फुटी जाइछन्ति तेणु एते असरंती बा एते असीम धाड़ी समानकर थिला कि कविंकर आखि पाउ नथिला दैट इज व्हाई द पोएट हैज डिस्क्राइब्ड दैट दे हैड क्रिएटेड एन अनएंडिंग लाइन देयर सेठरे एक नेवर एंडिंग बा गोटे अनएंडिंग लाइन समाने सृष्टि करथिले फूल माने गोटे असीम बा अनंत धाड़ी समाने सृष्टि करथिले फूल माने एक अनंत धाड़ी रे लंबी जाइथिले दूर दिग्बलय पर्यंत लंबी जाइथिले एलोंग द मार्जिन ऑफ ए वे से माने कोठी लंबी जाइथिले एलोंग शब्द अर्थ होला धारे धारे कोड़े कोड़े द मार्जिन शब्द अर्थ होला तुम सब खाता रे मार्जिन छाड़ मार्जिन रो अर्थ कोन गोटे धारो बा तार साइड पूरा कोड़ तो तार मार्जिन रे तार कोड़ रे बे कहिले प्रकृति रे बुझा जाए उपसागर को गोटे सागर रो उपसागर को बे बोली कुआ जाए किंतु एठी बे कहिले का बुझा जाउची दैट लेक से लेक बा से ह्रद को बुझा जाउचे से विराट जलाशय को बुझा जाउचे जो जलाशयर निकट रे फूल माने लंबा धाड़ी करी लंबी जाइथिलो अनंत दिग्बलय पर्यंत जेपरी आखि को देखा जाउ नथिला समानकर सीमा असीम भाव रे समाने लंबी जाइथिले दे स्ट्रेस्ड इन नेवर एंडिंग लाइन से माने एक नेवर एंडिंग लाइन रे लंबी जाइथिले एलोंग द मार्जिन ऑफ ए बे सेई बेलाभूमि रो धारे धारे से लेक रो साइड रे एकदम कोड़े कोड़े बा धारे धारे से माने लंबी जाइथिले 10,000 saw I at a glance गोटिए ग्लांस रे गोटिए झलक रे ग्लांस शब्द अर्थ होला झलक आखिरे पलक पड़िबा जेमिति गोटे झलक सेमिति गोटिए ग्लांस रे एट ए ग्लांस गोटे झलक रे मु देखि देली केते 10,000 फ्लावर्स 10,000 फूल कवि मतरे मु 10,000 फूल देखीदेली गोटे झलक रे एते फूल फुटी कि तार कल्पना मु करि परिबेनी मु जेमति गोटे गोटे झलक रे गोटे गोटे पलक पड़िबारु मु 10,000 लेखाई फूल गणी पारुथली बट इज इट पॉसिबल प्रैक्टिकली तुमे कहलो देखिबा तुमे 10,000 फूल केबे गणी परिबो एकाथरे तुमे तो 10-15टा पिला को एकाथरे ठीक भाव में गणी पार 15 ରୁ 16 करदेव कि 14 करदेव 10 जन लोक को गणी पार नहीं फूल गुड़ा तो देखा बहुत छोट से पुणी गोटे गढ़िया कूल गोटे ह्रद निकट में फुटी कौन 10,000 करके गणवा एत सहज कथा नो इट इज नॉट पॉसिबल प्रैक्टिकली एटा प्रैक्टिकली केबे हेले संभव नुहे किंतु कविंक मतरे मु 10,000 फूल गणी दे पारुथली इट इज आल्सो अनदर पोएटिक डिवाइस एटा मध्य आ गोटे पोएटिक डिवाइस बा अलंकार एठी व्यवहार करा जायछि जो अलंकार को आमे इंग्रजी रे कहि थाउ हाइपरबोल HYPERBOLE हाइपरबोल हाइपरबोल रो अर्थ हला अतिरंजित करिबा बा अति बढ़े की कहिबा तिल को ताल करिबा छोट कथा को बड़ कथा कहि की वर्णना करिबा यस आई एडमिट मु मानुची सेठी बहुत फूल फुटी थिले से फूल मानकर सीमा नहीं हो तो बहुत लंबा लाइन रे फूल माने फुटी थिबे कभी बहुत फूल देखिथिबे किंतु ये कथा केबे हेले सत नुहे कि ही कुड काउंट 10,000 फ्लावर्स एट ए ग्लांस गोटे गोटे झलक रे कवि 10,000 फूल गणी दउथुले ये कथाटा केबे हेले संभव हेई नथिबो बा या केबे हेले सत्य हेई नथिबो तेणु ए प्रकार वर्णना को आमे अतिरंजन बोली कहि थाउ ओडिया रे एवं इंग्रजी रे ताकू कहि थाउ हाइपरबोल बा एक्जाजरेशन अतिरंजित करबा बा अति बढ़े की कहबा तबे से जा हो
10,000 saw I at a glance गोटे झलक रे मु 10,000 फूल देखिदेली से ह्रद निकटरे फुटिथिबा फूल मानकर लंबा धाड़ी एते असीम पर्यंत व्याप्त होइतिला जे मु सेई असीम धाड़ी रु 10,000 फूल गोटे ग्लांस रे देखिदेली गोटे झलक रे देखिदेली टोजिंग देयर हेड्स इन स्प्राइटली डांस टोजिंग कोठु आसिला टोज रो आसिला टोजिंग जेमिति गोर गोइंग सेमिति टोज रो टोज शब्द रो अर्थ कोन दोहलिबा हलिबा सेकिंग हलिबा बा दोहलिबा टोजिंग देयर हेड्स दैट मीन्स द फ्लावर्स वेयर टोजिंग देयर हेड्स फूल माने सेमानकर मुंड को हलौथुले बा दोहलौथुले दे वेयर सेकिंग देयर हेड्स सेमानकर मुंड को हलौथुले आ गोटे पर्सनिफिकेशन एटी स्थान पाइला फूल माने तंकर मुंड हलौथुले फूल मानकर कोन सदर मुंड अछि गंडी अछि हां फूल माने तो फूल तार फूल गोटे पटर रहिला गोटे पटर तार स्टेमटा रहिला तार नाड़ीटा रहिला तेणु तार मुंड कोठु आसिला तेणु एठी फूल माने मुंड हलौथुले एटा आउ गोटे पर्सनिफिकेशन एटी स्थान पाउची जेमती ए स्टांजार लास्ट लाइन रे स्थान पाइतिला गोटे पर्सनिफिकेशन फर्स्ट स्टांजार लास्ट रे सेकंड स्टांजार लास्ट रे मध्य लास्ट लाइन रे मध्य आमे आउ गोटे पर्सनिफिकेशन देखिबा को पाउछु टोजिंग देयर हेड्स इन स्प्राइटली डांस स्प्राइटली शब्द अर्थ है महा आनंद स्प्राइटिंग करवा खुशी रे उन्मादना रे बहुत एनर्जेटिकली समाने नाचुथले एनर्जेटिकली स्प्राइटली मीन्स एनर्जेटिकली खुशी रे उन्मादना रे समाने नाचुथले एते आनंदर नाच नाचुथले जे सेमानंकर नाच प्रकृति रे बहुत मनमुग्धकर थिला सेमाने बहु आनंदर नृत्य परिवेशन करुथले धीरे धीरे पवन बहुथाए एवं से धीर पवन सहित ताल दे फूल माने डाफोडिल फ्लावर माने हलदी रंगर डाफोडिल फ्लावर माने गोल्डन कलर डाफोडिल फ्लावर माने मनमुग्धकर नृत्य परिवेषण करुथांती यही सुंदर दृश्य को कवि अवलोकन कले जेतबेले से एका एका एक मुक्त मेघखंड भली लक्ष्यहीन भाव रे एक इंग्लिश कंट्री साइड रे घूरी बुलुथले तेणु आज पई आमर एति था जो नेक्स्ट दुईटी पैराग्राफ बा स्टांजा रहिला आमे ताकू नेक्स्ट क्लास रे कवर कर।